काफ़ी इलाज कराने के बाद भी अगर आपकी खांसी सही नहीं हो रही है, तो आज मैं एक ऐसा अचूक उपाय बता रही हूँ जिससे पुरानी से पुरानी खांसी में इंस्टेंट आराम मिलेगा। आपको क्या करना है, मार्केट से मुलेठी लेकर आना है और मुलेठी का एक छोटा सा टुकड़ा, 2 काली मिर्च और छोटी सी मिश्री की डली, तीनों को लेकर मुंह में रखना है सुबह खाली पेट खाने के बाद, और दिन में 2-3 बार आपको इस तरह से प्रयोग करना है। आप देखेंगे आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे इसके, और पुरानी से पुरानी खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। खांसी तो सही होगी ही, साथ ही अगर आपका गला बैठा हुआ है या गले में खराश है या किसी भी प्रकार से आप बोलने में असहज महसूस कर रहे हैं, तो आपको उसमें भी बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। धन्यवाद।